सिंटू बेटे, हाँ मम्मी, क्या हुआ? ये चाय पत्ती लाने बोला था, लाया क्या? अरे हाँ मिल गया तेरी जेब में मिल मिल गया। मिल गया। मैं तो चाय पत्ती लाना भूल गया। अबे साले, मेरे पॉकेट में तो गांजा था। 5 minutes later. अरे ये लीजिए, आपका चाय बन गया। और ये मेरा चाय। चाय तो बहुत ही बढ़िया बना है। 5 minutes later. Ganja,